तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग क्या कर रहे हैं। पानी है, बीचों बीच में काम कर रहे हैं, चारों तरफ पानी है। उसको भी मार दो जो निकला हुआ है, ऊपर से मार दो, एकदम एकदम ऊपर से। हाँ, उसी सीधे पूरा साफ कर देना। एक उधर टूट गया है, ये दूसरा वाला तोड़ रहे हैं हम लोग। मार दो, निकल जाए। वही अगमक मार दो। हाँ, वही मार दो, निकल जाएगा बस। उसके बाद तोड़ दीजिएगा। बारिश कौन और हो रहा है। अरे मरे हो के काम ना हो काम होगा मन लायक बनाता हूँ काम धाम नहीं कर बनाता। साफ कर लो नीचे उसको। चलो पेशो, ये ऐसे से है, कैसे से जोड़ा, ऐसे से है। एक निकालो दोनों किनारे वाला, और किनारे वाला निकाल दो पहले। काटो, कहीं से काटो, काटो, बारिश आएगा, भागल जा। किनारा वाला नहीं निकाल रहा, बीच वाला निकाल लो। घर टूटल भैया गाँव हरियाणा में। काम चला तो पानी नहीं आवा था बंद।
हाँ बारिश आ गया, फिर मासूम बन गया बारिश का। फिर देखिए बारिश होना शुरू हो गया। ते कब आगे से तुरंत है, कब पीछे से तुरंत है। यहाँ पे काम चल रहा है, पानी बारिश आ गया, पानी में काम चल रहा था। कहाँ है? थोड़ा का हो